second session of electrostatics. Till question number 6 we have discussed in the last video. Today we will start with question number 7. Question number 7 mein electric dipole ke upar torque act karta hai when electric dipole is kept in the external electric field. Is question mein board exam mein ye pucha gaya tha, derive an expression vector relation for the torque acting on the electric dipole kept in the external electric field. सबसे पहले फिगर देखिए, फिगर बनाते हैं. इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस को हम ड्रॉ करेंगे येलो कलर से. सो दीज आर द इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस एंड दीज आर यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक लाइंस ऑफ फोर्सेस रिप्रेजेंटिंग यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड लाइक दिस. नाउ आफ्टर दिस द चार्ज इज केप्ट हियर एंड द चार्ज इज केप्ट हियर. The another charge is here. This is plus Q and this side the charge is minus Q. This is minus Q. The axis of electric dipole is along this direction. This is the axis of electric dipole. Ye axis hai electric dipole ka. And question mein diya hua hai that electric dipole is twisted through angle theta. So electric dipole is twisted through angle theta from the direction of electric field. ये angle theta से इसको shift कर दिया गया. पहले electric dipole parallel to the electric lines of forces था. अब आप देखिए electric dipole में जो charges हैं, charges will experience force और positive charge will experience force along the direction of electric field और negative charge will experience force opposite to the direction of electric field. ये देखिए QE force जो है, charge जब किसी के external electric field में रखा होता है, this is the magnitude of electric field. ये electric field है और E जिसमें ये electric dipole रखा हुआ है, अगर कोई भी electric dipole या electric charge external electric field में रखा होता है तो that will experience electric force along the direction of electric field if this is positive charge, or agar negative charge hai to opposite to the direction of electric field force experience karta hai. Kitna force? Q into E. F is equal to Q into E. Ab hame electric torque nikalna hai is dipole ke upar. To torque nikalne ke liye sabse pehle aap ye dekhiye ki torque ka formula class 11th mein aapne padha tha, that is torque tau is equal to vector torque. टॉर्क का फॉर्मूला था दैट इज परपेंडिकुलर डिस्टेंस. ये देखिए परपेंडिकुलर साइन बनाया मैंने, डिस्टेंस मल्टीप्लाइड बाय द फोर्स. परपेंडिकुलर डिस्टेंस मल्टीप्लाइड बाय द फोर्स, वेरी सिंपल फॉर्मूला. परपेंडिकुलर डिस्टेंस कैसे देखें, अब आप देखिए एक फोर्स इधर की तरफ एक्ट कर रहा है, एक फोर्स इधर की तरफ एक्ट कर रहा है एंड दिस इज द सेंटर. परपेंडिकुलर डिस्टेंस के लिए हम देखेंगे कि ये जो डिस्टेंस है, दिस डिस्टेंस, this distance is perpendicular distance. यहाँ पर दोनों charges के बीच में जो distance है, the distance between the two charges is small l and small l. That means the total distance is become, the total distance becomes 2l. ये जो total distance है, ये 2l हो गई. तो ये total distance 2l है. यहाँ पर ये angle भी theta है. This angle will also be theta if this angle is theta. अब आप ये triangle लीजिए. और इस ट्रायंगल में आप देखिए ये ये हाइपोटेन्यूज है, ये परपेंडिकुलर है, हमें ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस चाहिए. सो दिस परपेंडिकुलर डिस्टेंस विल बिकम 2l sin थीटा. मतलब इफ यू राइट sin थीटा इज इक्वल टू, तो परपेंडिकुलर डिवाइडेड बाय हाइपोटेन्यूज, परपेंडिकुलर आर परपेंडिकुलर, ये 2l डिस्टेंस हो गया, तो इस परपेंडिकुलर डिस्टेंस की वैल्यू हो गई 2l sin थीटा. बिल्कुल सिंपल आंसर. यहां पर हम सब्स्टिट्यूट करते हैं और ये देखिए दिस इज परपेंडिकुलर डिस्टेंस इज 2l sin थीटा. फोर्स कितना लग रहा है हर एक चार्ज के ऊपर, q into e. फोर्स एक्टिंग ऑन ईच चार्ज इज q into e. सो 2ql अलग कर लेते हैं, 2ql इज सेपरेट एंड दिस इज e एंड दिस इज sin थीटा. आप देख रहे हैं 2ql यानी कि चार्ज का मैग्नीट्यूड मल्टीप्लाइड बाय द सेपरेशन बिटवीन द चार्ज, that will give you electric dipole moment. Electric dipole moment से denote करेंगे P and this is E and this is sin theta. P E sin theta, ये आपका torque का formula आ गया, torque. अगर आपको vector relation चाहिए तो
आपने क्लास 11 में फॉर्मूला पढ़ा था, वेक्टर ए क्रॉस वेक्टर बी इज इक्वल टू ए बी साइन थीटा। माय डियर बच्चा लोग, ए बी साइन थीटा आ चुका है, बी ई साइन थीटा आ चुका है, इसका रिवर्स जाके वेक्टर पी क्रॉस वेक्टर ई लिख दीजिए। सो दिस इज वेक्टर पी क्रॉस वेक्टर ई, और ये आपका फाइनल रिलेशन हो गया टॉर्क, दैट इज टॉर्क एक्टिंग ऑन एन इलेक्ट्रिक डाइपोल केप्ट इन द एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड एट एन एंगल थीटा, एट अ ट्विस्टेड एंगल थीटा। ये पहला पार्ट था क्वेश्चन का। दूसरे पार्ट में उन्होंने कहा कि शो डायग्रामेटिकली, लिसन केयरफुली, शो डायग्रामेटिकली दैट टॉर्क इज मिनिमम एंड टॉर्क इज मैक्सिमम। मिनिमम यानी कि टॉर्क जीरो है और टॉर्क मैक्सिमम है, उसकी कंडीशन आप डायग्रामेटिकली शो करिए। रिमेंबर, क्वेश्चन में अगर डायग्रामेटिकली बोल रहा है तो आप डायग्राम बना के ही दिखाइए, अदरवाइज मैथमेटिकल इक्वेशन लिखने से नंबर नहीं मिलेगा। डायग्रामेटिकली कैसे दिखाएंगे, टॉर्क मिनिमम या टॉर्क मैक्सिमम पहले कैसे होगा, जब साइन थीटा की वैल्यू मैक्सिमम होगी, प्लस वन साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू, यानी कि थीटा की वैल्यू कितनी है 90 डिग्री। इलेक्ट्रिक डाइपोल जो है वो 90 डिग्री पे होना चाहिए, तब टॉर्क मैक्सिमम होगा। देखिए, इलेक्ट्रिक डाइपोल एट 90 डिग्री टॉर्क इज मैक्सिमम। ये देखिए, ये इलेक्ट्रिक डाइपोल ऐसे आएगा, दिस इज माइनस क्यू, दिस इज प्लस क्यू, ये चार्ज हो गया, और यहां से देखिए ये थीटा की वैल्यू बना रहा है, थीटा इज इक्वल टू 90 डिग्री, थीटा इज इक्वल टू 90 डिग्री, टॉर्क की वैल्यू मैक्सिमम, एंड दिस मैक्सिमम वैल्यू इज पीई। ये पीई, ये डायग्रामेटिकली सेकंड आंसर हो गया। इसमें आपको फुल मार्क मिलेगा जब आप ये डायग्राम बनाएंगे। अगर आप सिर्फ इतना लिख देंगे थीटा की 90 डिग्री एंड टाउ मैक्सिमम इज पीई, यू विल नॉट गेट मार्क, राइट। अब टॉर्क की वैल्यू जीरो, टॉर्क जीरो कब होगा, उसके लिए वो डायग्रामेटिकली, ये देखिए डायग्राम बना दिया हमने, टॉर्क की वैल्यू जीरो लिखनी, यानी कि थीटा की वैल्यू जीरो होनी चाहिए, थीटा जीरो हो या 180 डिग्री हो, थीटा की वैल्यू जीरो है अगर, तो साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है, टॉर्क विल आल्सो बी जीरो, सो थीटा इज इक्वल टू जीरो, टॉर्क विल आल्सो बी इक्वल टू जीरो आंसर आ जाएगा। और डायग्राम में हम ऐसे बनाएंगे, दिस इज माइनस क्यू एंड दिस इज प्लस क्यू अलोंग द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। ये इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है और ये भी इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है। मैटर इज सॉल्व, क्वेश्चन सॉल्व हो गया, राइट। सो दिस इज क्वेश्चन नंबर 7। नाउ माय डियर स्टूडेंट्स, मूविंग ऑन टू क्वेश्चन नंबर 8, दैट इज स्टेट गॉस थ्योरम। अब आप देखिएगा 12th की फिजिक्स में स्टेट गॉस थ्योरम, स्टेट बायो सावर्ट लॉ, स्टेट कूलम्स लॉ, स्टेट एम्पियर्स लॉ, ये चार लॉज जब भी एग्जाम में आएंगे, और इनमें से दो, एक या दो जरूर आएंगे, ये आप ध्यान रखिएगा, जब भी आएंगे यू हैव टू राइट मैथमेटिकल इक्वेशन, मैथमेटिकल इक्वेशन और उसमें भी वेक्टर इक्वेशन, वेक्टर इक्वेशन लिखना जरूरी है। और जैसे ही आप वेक्टर इक्वेशन लिखेंगे पूरा नंबर मिल जाएगा, लाइक दिस गॉस थ्योरम। गॉस थ्योरम में वी राइट फ्लक्स लिंक्ड विद द क्लोज्ड सरफेस, दैट इज फाई इज इक्वल टू क्लोज इंटीग्रल ऑफ वेक्टर E डॉट वेक्टर dA, एंड विच विल बी इक्वल टू Q एनक्लोज्ड, टोटल चार्ज एनक्लोज्ड डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन नॉट। मतलब टोटल फ्लक्स लिंक्ड विद द क्लोज सरफेस इज 1 अपॉन एप्सिलॉन नॉट टाइम्स टू दैट ऑफ द टोटल चार्ज एनक्लोज्ड। चार्ज इसके अंदर Q एनक्लोज्ड है, तो 1 अपॉन एप्सिलॉन नॉट टाइम्स यही टोटल फ्लक्स होगा। ये इक्वेशन जरूरी है, इसके अलावा जो मैंने वर्ड्स में कहा वो आप लिखें या ना लिखें कोई मतलब नहीं है, इसको लिखना बहुत जरूरी, यू विल गेट फुल मार्क। दूसरी चीज आपको ये कह रहे हैं कि दैट स्फेरिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, क्वेश्चन में ये दे रहे हैं कि ड्रॉ अ ग्राफ शोइंग वेरिएशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, इलेक्ट्रिक फील्ड का वेरिएशन शो करना है, शोइंग वेरिएशन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड एज वन मूव्स फ्रॉम सेंटर ऑफ द चार्ज मेटल बॉल टू अ पॉइंट ऑन इट्स सरफेस, और उसके बाद में टू फार इसके बाहर निकलता है, तो उसके बाद में आपको उसका ग्राफ बनाना है। ग्राफ बनाने से पहले आप ये समझ लीजिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू, जैसे ये कोई भी एक स्फीयर है, इट्स अ मेटलिक स्फीयर, मेटल बॉल, मेटल बॉल के सरफेस पर चार्ज दिया हुआ है, दिस इज द चार्ज मेटलिक सरफेस, ये चार्ज दिया हुआ है, चार्ज क्यू मान लेते हैं दिया हुआ है, एंड द रेडियस ऑफ दिस स्फीयर इज कैपिटल आर, पॉइंट लाइंग आउटसाइड
ये सेंटर से डिस्टेंस हमेशा मेजर की जाती है, ये बात याद रखिएगा, स्मॉल आर डिस्टेंस इज ऑलवेज मेजर फ्रॉम द सेंटर। दूसरी चीज ये है कि यहां पर चार्ज क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर सरफेस पर और अंदर, ये इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी। सो स्मॉल आर इज ग्रेटर देन कैपिटल आर, स्मॉल आर इज इक्वल टू कैपिटल आर, स्मॉल आर इज लेस देन कैपिटल आर। ये तीन कंडीशन है, बाहर आउटसाइड, ऑन द सरफेस एंड इनसाइड द स्फेरिकल सरफेस। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी, बाहर आप देखेंगे, जैसे आप बाहर जाएंगे तो ये पूरा चार्ज सेंटर पे एज्यूम हो जाएगा, सेंट्रली लोकेटेड चार्ज हो जाएगा, यानी कि क्यू चार्ज, स्फीयर कुछ नहीं है, सेंटर पर चार्ज क्यू रखा है और क्यू की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगी। जैसे ही आप स्फीयर के बाहर निकलेंगे ये पूरा चार्ज पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव करने लगेगा, यहां बाहर भी, और अगर आप सरफेस पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालें तब भी आप आ रही है, तब भी ये पॉइंट चार्ज की तरह ही बिहेव करेगा। जब अंदर आएंगे तो मेथड डिफरेंट होगा, वो मैं आपको बताता हूं। इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू देखिए, इलेक्ट्रिक फील्ड ई दैट विल बी इक्वल टू पॉइंट चार्ज यहां पर है, स्मॉल आर डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड 1/4 pi epsilon नॉट क्यू अपॉन स्मॉल आर स्क्वायर। ऑन द सरफेस, सरफेस पर आए अभी भी पॉइंट आपका बाहरी है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इज इक्वल टू 1/4 pi epsilon नॉट क्यू अपॉन, इस पॉइंट की डिस्टेंस इस सेंटर से कितनी है रेडियस के बराबर, कैपिटल आर। तो यहां पर कैपिटल आर का स्क्वायर लिख दीजिए, और हमेशा याद रहे किसी भी मेटेलिक सरफेस के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा जीरो होती है। एनी मेटेलिक सरफेस, वो चाहे स्फेरिकल हो या फिर रेक्टेंगुलर हो, क्यूब हो, क्यूबॉइड हो, हॉलो हो, सॉलिड हो, कुछ भी, हॉलो, सॉलिड, क्यूब, क्यूबॉइड, कुछ भी, मेटल के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड ऑलवेज जीरो। वेरी सिंपल चीज, ये हम आपको डिराइव करके भी दिखाएंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड इज जीरो। अब ये जो हमने तीन रिजल्ट लिखे हैं, अंदर से बाहर जाने के क्रम में आपको ये दिखाना है कि ग्राफिकली कैसे इसको रिप्रेजेंट करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड वर्सेस स्मॉल आर, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड वर्सेस डिस्टेंस कर्व हम यहां पर बनाने जा रहे हैं। ध्यान से देखिएगा, दिस साइड आई एम शोइंग इलेक्ट्रिक फील्ड, यहां पर स्मॉल आर। यहां पर आप देखिए कि इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर की साइड पर जीरो है, तो ये देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड, ये स्मॉल आर, ये स्मॉल आर की वैल्यू कैपिटल आर के बराबर है, ये सरफेस पर पहुंच गए। इसके पहले ये सेंटर है, ओरिजिन, सेंटर ऑफ द स्फीयर, फिर सरफेस ऑफ द स्फीयर, और ये सरफेस के बाहर। जब आप सेंटर से सरफेस तक जाएंगे इलेक्ट्रिक फील्ड रिमेन जीरो, ये देखिए मैंने लिखा इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो। सरफेस पर जब पहुंचेंगे तो आप देखेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू अभी तक तो जीरो थी, अब यहां पर मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड होगी, इसको हम ई मैक्स बोलते हैं, दिस इज ई मैक्स, ये मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड है। इसके बाहर जैसे ही जाएंगे, ये देखिए ये बाहर जा रहे हैं, स्मॉल आर की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ती जा रही, इलेक्ट्रिक फील्ड रिड्यूस होती जाएगी, एज द वैल्यू स्मॉल आर इज इंक्रीजिंग द इलेक्ट्रिक फील्ड इज कीप ऑन डिक्रीजिंग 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 इस तरीके से। सो इलेक्ट्रिक फील्ड इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर, इलेक्ट्रिक फील्ड इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू आर स्क्वायर। अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, सरफेस पर हाईएस्ट इलेक्ट्रिक फील्ड, वो देखिए हाईएस्ट इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू लिखी हुई है, फिर सरफेस से दूर जब चलते चले जाएंगे, जैसे जैसे किसी भी पॉइंट चार्ज से दूर जाते इलेक्ट्रिक फील्ड रिड्यूस होती जाती। नाउ क्वेश्चन नंबर 9, यू हैव टू ऑब्टेन एन एक्सप्रेशन फॉर इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू द स्फेरिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, और पॉइंट कहां पर लाई कर रहा है, दैट इज आउटसाइड, पॉइंट लाइज आउटसाइड, गॉस थ्योरम का यूज करेंगे, और एक ही तरीके से, बिल्कुल सेम तरीके से लॉजिकली हम यूज करते जाएंगे, चाहे वो आउटसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड डिराइव करनी हो, चाहे इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड डिराइव करनी हो, या फिर किसी भी जगह पर इलेक्ट्रिक फील्ड डिराइव करनी हो। ध्यान से देखिए, ये एक स्फेरिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, इट्स अ स्फेरिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, सेंटर, द रेडियस ऑफ दिस स्फेरिकल चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन इज कैपिटल आर, इसके ऊपर मान लेते हैं ये प्लस क्यू चार्ज इसके ऊपर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है। आपको ये देखना है कि क्या क्या चीजें इसमें इंपॉर्टेंट है, जिसके बगैर आपका फिगर इनकम्प्लीट होगा। पॉइंट लाइज आउटसाइड, ये देखिए स्मॉल आर है, पॉइंट इज लाइंग आउटसाइड, जिस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड आपको डिराइव करनी हो उस पॉइंट को लेकर एक गॉसियन सरफेस ड्रॉ कर लीजिए, जिस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड, याद रहे जिस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकाली है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, दिस इज गॉसियन सरफेस। गॉसियन सरफेस ड्रॉ करने के बाद
चार्ज की वजह से, ये चार्ज मान लेते हैं, दिस इज चार्ज क्यू, चार्ज क्यू की वजह से यहां पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट होगा, दैट इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी अलोंग दिस डायरेक्शन। स्मॉल एरिया वेक्टर अगर देखें, ये गॉसियन सरफेस के ऊपर अगर कोई आप एरिया वेक्टर ले, सो दिस स्मॉल एरिया वेक्टर dA, मान लेते हैं ये dA एरिया वेक्टर है, वेक्टर dA, दिस विल आल्सो बी डायरेक्टेड अलोंग द सेम डायरेक्शन, परपेंडिकुलर आउटसाइड होता है एरिया, एरिया वेक्टर इज ऑलवेज डायरेक्टेड परपेंडिकुलर आउटसाइड। अब आप देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर दोनों एक ही डायरेक्शन में डायरेक्टेड है। नटशेल में अगर देखें तो आप जितने फॉर्मूले डिराइव करेंगे क्लास 12th में, ऑलमोस्ट सब जगह पर जो काउंसिल के स्कोप ऑफ सिलेबस में दिए हैं, सब जगह पर इलेक्ट्रिक फील्ड और एरिया वेक्टर दोनों सेम डायरेक्शन में डायरेक्टेड होंगे। और आप देखिएगा एंगल बिटवीन इलेक्ट्रिक फील्ड एंड एरिया वेक्टर रफली सब जगह पर जीरो होगा, कुछ जगह पर हो सकता है कि अलग एंगल हो, दैट वी विल डिस्कस सेपरेटली, क्वेश्चन में होगा, डेरिवेशन में नॉर्मली नहीं होगा। फॉर्मूला डिराइव करते हैं, सबसे पहले गॉस थ्योरम लिखते हैं, क्लोज इंटीग्रल ऑफ वेक्टर e डॉट वेक्टर dA इज इक्वल टू q एनक्लोज्ड अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ये देखिए e हो गया, ये क्लोज इंटीग्रल ऑफ dA हो गया, और ये cos एंगल बिटवीन इलेक्ट्रिक फील्ड एंड एरिया वेक्टर ऑलरेडी सेट जीरो, ये गॉसियन सरफेस के अंदर कितना चार्ज है, ये चार्ज q इज इनसाइड द गॉसियन सरफेस, तो ये q लिख दिया गया 1 अपॉन एप्सिलॉन नॉट से मल्टीप्लाई कर दिया गया। अब cos 0 की वैल्यू क्या हो गई, क्लोज इंटीग्रल ऑफ dA, ये जो dA है स्मॉल एरिया वेक्टर, इसमें पूरा हम इंटीग्रेट करेंगे तो इस पूरे गॉसियन सरफेस का एरिया आएगा, पूरे गॉसियन सरफेस का एरिया मतलब एरिया ऑफ द स्फीयर, ये कैसा गॉसियन सरफेस है, स्फेरिकल गॉसियन सरफेस है, सो स्फीयर का एरिया, स्फीयर का एरिया बच्चे लोग क्लास 10th में मेंसुरेशन आपने पढ़ा था, स्फीयर का सरफेस एरिया होता है 4 पाई स्मॉल r स्क्वायर एंड दैट इज इक्वल टू q अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या रहेगी, 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट q अपॉन स्मॉल r स्क्वायर, इलेक्ट्रिक फील्ड 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट q बाय 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट q बाय r स्क्वायर। नाउ क्वेश्चन नंबर 10 देखिए फटाफट हम लोगों को क्या करना है, सारे क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे हैं और क्वेश्चंस में आप देखेंगे कि सारे क्वेश्चन डिस्कस करने के बाद जब पूरे 77 क्वेश्चन हो जाएंगे तो आप देखिएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में आप कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन उठाइएगा, आपको बोर्ड से रिलेटेड कोई भी चीज ऐसी नहीं होगी जो नहीं आती हो। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, सही तरीके से हमारे क्रैश कोर्स का फायदा उठाने का तरीका ये है, जितने क्वेश्चन छोटे छोटे डिफरेंट डिफरेंट आधे-आधे घंटे के स्लॉट्स में मैं डिस्कस करूंगा, आधे-आधे घंटे के वीडियोस में अपलोड करूंगा, और उसमें आप देखिएगा कि आधे घंटे में मैंने 4 क्वेश्चन 5 क्वेश्चन या 6 क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा डिस्कस किए, तो लॉन्ग क्वेश्चन 6-7 से ज्यादा डिस्कस नहीं हो पाएंगे, आप बस वही 6-7 क्वेश्चन आफ्टर दिस आधे घंटे यहां पढ़ाई करिए, आधे घंटे घर पर पढ़ाई करिए, वही क्वेश्चन जो मैंने डिस्कस किए हैं वो क्वेश्चन आप पीडीएफ से देखिए, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, पीडीएफ से वो क्वेश्चन देखिए और आप उसको सॉल्व कर लीजिए। अगले टर्न पर नया वीडियो आएगा, उसको देखिए और उसके बाद में शाम को वही वीडियो में जो क्वेश्चन डिस्कस किए थे वो क्वेश्चन फिर से नोट कर लीजिए, फिर से खुद अपने आप सॉल्व करके देख लीजिए, पुराने रिवाइज करते जाइए, आप रिवाइज करते जा रहे हैं अच्छी बात है, अदरवाइज हम खुद आपको बढ़िया रिवीजन का एक बुकलेट दे सकते हैं या फिर पीडीएफ में सब कुछ आपको सॉल्यूशन एंड ऑल सब कुछ दिया हुआ है, रिवीजन टेस्ट होगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। चलिए बतौले वाली बंद करते हैं, फटाफट आगे की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, दैट इज क्वेश्चन नंबर 10, इलेक्ट्रिक फील्ड फिर से यहाँ पर डिराइव करनी है, मैंने आपको जैसा पहले में बताया था वैसा ही यहाँ पर करेंगे, गॉसियन सरफेस पकड़ेंगे, गॉसियन सरफेस वहां उस पॉइंट को लेकर ड्रॉ करेंगे जिस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी है और गॉस थ्योरम यूज करेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड कैलकुलेट करेंगे। देखिए यहाँ पर एक स्पेशल वर्ड यूज किया गया है, आईएससी में जब ये क्वेश्चन आया था उसमें कहा था यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब देखिए यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन और उसी क्वेश्चन को सॉल्व करना है फॉर यूनिफॉर्म वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, ना इसमें इसने कहा है मेटल सरफेस है, ना उसने कहा है कि नॉन मेटल सरफेस है या ना नॉन कंडक्टिंग सरफेस है, हॉलो है सॉलिड है, कुछ नहीं बताया, उसने कहा यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब कुछ भी हो चार्ज सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूटेड है, आधे से ज्यादा लोग इस बात पे कंफ्यूज रहते हैं कि ये यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, ये मेटल होगा नॉन मेटल होगा सॉलिड होगा हॉलो होगा, माय डियर कुछ भी हो आपको सिर्फ सरफेस पर चार्ज लेना है, बाकी कोई मतलब नहीं, हाँ अगर मेटल होता तो चार्ज कहीं भी डालते अपने आप सरफेस पर आ जाता।
सरफेस पर ही डिस्ट्रीब्यूट होता है, मेटल के अंदर चार्ज लाई कर ही नहीं सकता। खैर, यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन देखिए, दिस इज अ स्फीयर, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है प्लस क्यू चार्ज, बहुत सिंपल, प्लस क्यू चार्ज हमने इसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया। द रेडियस ऑफ दिस स्फीयर इज गिवन कैपिटल आर। आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, मान लेते हैं इस पॉइंट पर, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड, तो तरीका हमारा क्या है, जिस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है उससे लेकर एक गॉसियन सरफेस ड्रॉ करिए, ये इस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड ड्रॉ करना है। मान लेते हैं ये स्मॉल आर डिस्टेंस पर ये पॉइंट है, ये आपका हो गया है गॉसियन सरफेस, स्फेरिकल है ये, स्फेरिकल गॉसियन सरफेस, स्फेरिकल गॉसियन सरफेस ये हुआ। अब आप ये देखिए कि हम यूज करने जा रहे हैं गॉस थ्योरम। गॉस थ्योरम क्या होता है, क्लोज इंटीग्रल ऑफ वेक्टर ई डॉट वेक्टर डीए इज इक्वल टू क्यू एनक्लोज्ड डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन नॉट। सबसे अच्छी बात यहां पर ये है कि एनक्लोज्ड चार्ज कितना है, एनक्लोज्ड चार्ज का मतलब गॉसियन सरफेस के अंदर चार्ज कितना है। माय डियर सभी लोग देख सकते हैं गॉसियन सरफेस के अंदर तो चार्ज है ही नहीं, चार्ज किधर है, चार्ज तो बाहर है, तो जब गॉसियन सरफेस के अंदर चार्ज नहीं है तो मामला यहीं से फिनिश हो गया, दिस इज जीरो। अगले स्टेप में आप ये लिख दीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड क्लोज इंटीग्रल ऑफ डीए इज इक्वल टू जीरो, अतः इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, अतः इससे यह सिद्ध होता है इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड द सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन विल ऑलवेज बी जीरो। नाउ क्वेश्चन नंबर 10 का जो फर्स्ट पार्ट था वो यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन था, नेक्स्ट इज यूनिफॉर्म वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन। वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या है, मतलब यह है कि दैट द चार्ज इज डिस्ट्रीब्यूटेड यूनिफॉर्मली इनसाइड द स्फीयर, स्फीयर के अंदर। और माय डियर बच्चे लोग ये तभी संभव है जब आपका स्फीयर नॉन कंडक्टिंग हो और सॉलिड हो, नॉन कंडक्टिंग होना चाहिए, सॉलिड होना चाहिए, क्योंकि कंडक्टिंग स्फीयर में अगर अंदर चार्ज रखोगे अपने आप बाहर आ जाएगा, सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ये नॉन कंडक्टिंग अंडरस्टूड है। यूनिफॉर्म सरफेस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन दैट मींस मेटल सरफेस हो सकती है, नॉन मेटल भी हो सकती है, लेकिन अगर यूनिफॉर्म उसने वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन बोला तो ये देखिए थ्रू आउट अंदर डीक्यू डीक्यू चार्ज होगा, वेरी डिफरेंशियल स्मॉल चार्ज, ये डीक्यू डीक्यू चार्ज एवरी डिफरेंशियल पॉइंट पर अंदर ये डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, ये देख लीजिए ये इनसाइड द स्फीयर यूनिफॉर्म चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, ये चार्ज क्यों अंदर इसमें डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। द रेडियस ऑफ दिस स्फीयर इज ऑलरेडी गिवन, दैट इज कैपिटल आर इज द रेडियस ऑफ द स्फीयर। अब देखिए हमको मान लेते हैं किसी पॉइंट पी पर, ये पॉइंट है जहां पर आपको इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, ध्यान से देखिएगा, इस पॉइंट पर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो इस पॉइंट को लपेटे में लेकर और ये एक बना दीजिए गॉसियन सरफेस, ये हो गया गॉसियन सरफेस, ये गॉसियन सरफेस हो गया। अब टोटल चार्ज कितना है, क्यू इनसाइड, हमको चार्ज चाहिए कहां पर, चार्ज एनक्लोज्ड गॉसियन सरफेस के अंदर, यहां पर कितना चार्ज एनक्लोज्ड है, ये गॉसियन सरफेस के अंदर का चार्ज चाहिए, क्यू एनक्लोज्ड। अंदर का चार्ज कैसे निकालेंगे, पहले तो हम ये देखें टोटल चार्ज कितना है, क्यू, कितने रेडियस पे, कैपिटल आर रेडियस पे, फिर हमको चार्ज निकालना कितने रेडियस पर है, स्मॉल आर रेडियस पर कितना चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, ये हमको कैलकुलेट करना है। चार्ज पर यूनिट वॉल्यूम निकालने, मतलब कि चार्ज डेंसिटी निकालने, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी, और फिर इतने वॉल्यूम में कितना चार्ज होगा ये पता चल जाएगा, यूनिट वॉल्यूम में कितना चार्ज है, क्यू चार्ज है कितने वॉल्यूम में, 4/3 पाई आर क्यूब वॉल्यूम ऑफ द स्फीयर, तो 4/3 पाई स्मॉल आर क्यूब, ये छोटे वाले वॉल्यूम में कितना चार्ज होगा वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखिए ये हमने कहा कि दिस इज क्यू एनक्लोज्ड निकालने जा रहे हैं, ध्यान से देखिएगा, यहां पर हम चार्ज डेंसिटी लिखेंगे और फिर यहां पर हम मल्टीप्लाई करेंगे जिस वॉल्यूम में चार्ज को निकालना है, इतने वॉल्यूम में चार्ज क्या होगा वो निकालना है, तो दैट इज 4/3 पाई स्मॉल आर क्यू, इतने वॉल्यूम में चार्ज कितना होगा ये कैलकुलेट करना है। टोटल चार्ज कितना है, क्यू
कितने वॉल्यूम में डिस्ट्रीब्यूटेड है पूरा सरफेस एरिया 4/3, पूरा वॉल्यूम 4/3 पाई कैपिटल आर क्यूब। ये देखिए ये पूरा वॉल्यूम 4/3 पाई कैपिटल आर क्यूब। आफ्टर दिस ये देखो ये कैंसिल हुआ, लास्ट में q enclosed की वैल्यू जो आ रही है दैट इज q enclosed इज इक्वल टू स्मॉल q r क्यूब डिवाइडेड बाई कैपिटल r क्यूब। ये enclosed चार्ज आ गया, और जैसे ही enclosed चार्ज आ गया आप समझिए गॉस थ्योरम को लगाना और उसके बाद आंसर निकालना बिल्कुल आसान, आपका रास्ता साफ हो गया। देखिए फिर से गॉस थ्योरम, कितने बार हम गॉस थ्योरम लिख चुके हैं ये देखिए। क्लोज इंटीग्रल ऑफ वेक्टर ई डॉट वेक्टर डीए, मैं आपको बता चुका हूं कि अगर स्टेट गॉस थ्योरम आता है तो आपको ये पहली लाइन ही लिखनी है, एक नंबर का क्वेश्चन आएगा। बच्चों पूरा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ते पढ़ते आपको इतनी बार इंपॉर्टेंट चीजें रिवाइज हो जाएंगी कि आपको मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा एफर्ट लगाने की जरूरत पड़ेगी। सिर्फ जो पढ़ा रहे सिर्फ इतना ही रिवाइज करना है, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। 100 out of 100 का मटीरियल यहाँ पे हम आपको दे रहे हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड ई क्लोज इंटीग्रल एरिया डीए, मैंने आपको कहा था दैट इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर और एरिया वेक्टर ये दोनों के बीच में एंगल थीटा इज इक्वल टू 0 होगा, दोनों एक ही डायरेक्शन में डायरेक्टेड होंगे। इक्वल टू एनक्लोज्ड चार्ज, ये देखिए क्यू आर क्यू डिवाइडेड बाय कैपिटल आर क्यू, और ये डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन नॉट है, ये एप्सिलॉन नॉट लिख दिया। चार्ज सरफेस एरिया कितना होगा, ये भैया स्फेरिकल है तो स्फेरिकल का सरफेस एरिया क्या होगा 4 पाई आर स्क्वायर, ये लीजिए e 4 पाई स्मॉल r स्क्वायर इज इक्वल टू q r क्यूब डिवाइडेड बाय कैपिटल r क्यूब एप्सिलॉन नॉट। फाइनली द इलेक्ट्रिक फील्ड विल बिकम इक्वल टू, फाइनल आंसर आएगा दैट इज 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट q स्मॉल r डिवाइडेड बाय r क्यूब। ये r क्यूब r स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, q डिवाइडेड बाय r क्यूब। इंपॉर्टेंट चीज ध्यान से देख लीजिए, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्मॉल r, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इनसाइड दिस वॉल्यूम चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। जैसे-जैसे स्मॉल r बढ़ेगा स्फीयर के अंदर, मतलब ये चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन जहां है अंदर इनसाइड अगर देखेंगे, जैसे-जैसे आप सेंटर से दूर जाते जाएंगे सरफेस तक इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बढ़ती जाएगी। क्यों इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बढ़ती जाएगी, चार्ज एनक्लोज जो चार्ज है चार्ज का मैग्नीट्यूड बढ़ता जाएगा। ये देखिए जैसे स्मॉल r बढ़ेगा चार्ज का मैग्नीट्यूड बढ़ता जाएगा, चार्ज का मैग्नीट्यूड बढ़ेगा उससे जनरेटेड इलेक्ट्रिक फील्ड बढ़ेगा सरफेस तक, ऐसा होगा। अब सरफेस के बाहर जब आप निकल जाएंगे तो चार्ज फिक्स हो जाएगा, टोटल चार्ज क्यू ही रहेगा, आप चाहे जितना दूर चले जाइए चार्ज फिक्स हो जाएगा। तो अब दूर जाने लगे हैं, चार्ज फिक्स है उससे दूर जाते जा रहे हैं, जैसे जैसे दूर जाएंगे इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू रिड्यूस होती जाएगी। That means outside अगर आप देखेंगे तो outside पर electric field का formula point charge की तरह इसको behave करवा के आएगा 1/4 pi epsilon naught q by small r square। Inside अगर देखेंगे तो inside में electric field is directly proportional to small r, मतलब अगर यहाँ पर electric field और इसके बीच में मैं extra ये draw कर रहा हूँ, question में ये नहीं करना था, मैं यहाँ का यहाँ बता देता हूँ क्योंकि इसमें आपको कोई भी problem नहीं आएगी, आपको यहाँ का भी graphical representation भी मालूम है। देखिए ये सरफेस तक स्मॉल r इज इक्वल टू कैपिटल r, सरफेस तक इलेक्ट्रिक फील्ड ये है, इलेक्ट्रिक फील्ड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, सरफेस से बाहर जाएंगे इलेक्ट्रिक फील्ड रिड्यूस होता जाएगा और फाइनली खत्म हो जाएगा। इलेक्ट्रिक फील्ड इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू r स्क्वायर, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्मॉल r, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल इनवर्सली प्रोपोर्शनल, दिस इज इलेक्ट्रिक फील्ड दिस इज स्मॉल r। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट इज क्वेश्चन नंबर 11 in which charge is given a point charge of 2 microcoulomb at the center of the cubical Gaussian surface. Center of the cubical Gaussian surface, ये 11th question हम लोग discuss कर रहे हैं electrostatics वाले session का। Cubical surface पहले बना लेते हैं, ये लेकिन ये cubical surface बढ़िया टराटन चौकस, ये cubical surface आ गया। क्यूबिकल सरफेस के सेंटर पर हमने एक चार्ज रखा और चार्ज का मैग्नीट्यूड है 2 microcoulomb, ये देखिए सेंटर पर हमने 2 microcoulomb का चार्ज रखा, q इज इक्वल टू 2 microcoulomb। अब
अब ये पूछ रहे हैं दैट व्हाट इज द इलेक्ट्रिक फ्लक्स लिंक्ड विद दिस टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स लिंक्ड विद दिस क्यूबिकल सरफेस. तो आप जानते हैं गॉस थ्योरम से दैट फाई विल बी इक्वल टू क्यू एनक्लोज्ड डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन नॉट. क्यू एनक्लोज्ड की वैल्यू 2 माइक्रो कूलम दी हुई है. इसके अलावा यहां पर सेंटीमीटर में 9 सेंटीमीटर एज भी दिया हुआ है, एज ऑफ दिस सरफेस 9 सेंटीमीटर. आप देखिए इस 9 सेंटीमीटर का हमें कहीं पर कोई यूज नहीं करना है क्योंकि हम डायरेक्ट रिमोट से आंसर निकालते हैं. फाई की वैल्यू गॉस थ्योरम से मालूम है, q enclosed divided by epsilon naught. चार्ज एनक्लोज्ड की वैल्यू 2 माइक्रो कूलम है तो ये 2 into 10 to the power minus 6 होगा, 2 into 10 to the power minus 6. और epsilon naught की वैल्यू दैट इज 8.85 into 10 to the power minus 12. जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे, when you calculate this, then you will get the answer that is 2.26 into 10 to the power 5. Answer आएगा 2.26 into 10 to the power 5. Unit लिखना मत भूलिएगा, my dear बच्चा लो. Unit is what? That is volt meter. Volt meter is the unit. और unit में आप देखें electric field जो होती है. इलेक्ट्रिक फील्ड मल्टीप्लाइड बाय एरिया होता है. इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है? दैट इज पोटेंशियल डिवाइडेड बाय मीटर. सो पोटेंशियल अपॉन मीटर और मल्टीप्लाइड बाय एरिया दैट इज मीटर स्क्वायर व्हिच इज कम्स आउट टू बी वोल्ट मीटर. या कोई दूसरी फ्लक्स की यूनिट के टर्म्स में भी आप लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं. फ्लक्स का यूनिट जरूर लिखिए, 2.26 इनटू 10 टू द पावर 5. एक और इंपॉर्टेंट चीज, वो इंपॉर्टेंट चीज ये कि इन्होंने कहा कि सेंटर पे अगर चार्ज ना हो, सेंटर से कहीं और हो चार्ज, अगर सेंटर से कहीं और होगा चार्ज तो क्या चार्ज इस गॉसियन सरफेस से बाहर निकल जाएगा? चार्ज बाहर नहीं निकलेगा. जब चार्ज बाहर नहीं निकलेगा तो जब गॉसियन सरफेस के अंदर जब तक चार्ज है, याद रखिए एज लॉन्ग एज द चार्ज इज इनसाइड द गॉसियन सरफेस फ्लक्स विल रिमेन सेम. अंदर कहीं पर भी वो चार्ज, फ्लक्स विल रिमेन सेम. तो इनसाइड अगर पूछा जाए अदर देन सेंटर अगर है तो उस केस में भी फ्लक्स की वैल्यू दैट विल रिमेन सेम 2.26 मल्टीप्लाई बाय 10 टू द पावर 5 बिकॉज़ द फ्लक्स इज इंडिपेंडेंट ऑफ द पोजीशन ऑफ द चार्ज इनसाइड द गॉसियन सरफेस एज लॉन्ग एज द चार्ज डज नॉट टचेस द गॉसियन सरफेस. इसको टच नहीं करना चाहिए भैया. अगर यहां इसके ऊपर टच कर जाएगा तो नीचे वाला फ्लक्स रिमूव हो जाएगा, आधा फ्लक्स ऊपर बचेगा. फिर जहां पर टच करेगा कॉर्नर पे जाएगा तो फिर 1/4 हो जाएगा, यस एज पे जाएगा 1/4 हो जाएगा, कॉर्नर पे 1/4 हो जाएगा. इस तरीके से वो चार्ज जो है अलग अलग जगह पर जब जाएगा तो वो टच करेगा अगर तो फ्लक्स चेंज होगा, टच नहीं करेगा बाकी कहीं पर भी ये चार्ज घूमता रहे फ्लक्स विल रिमेन सेम. नाउ द लास्ट क्वेश्चन फॉर द टुडेस डिस्कशन इन दिस वीडियो, क्वेश्चन नंबर 12 में हमने क्या किया है कि आपको फाइंड आउट करना है लैम्डा की वैल्यू दी है, चार्ज पर यूनिट लेंथ दिया हुआ है और उससे स्मॉल आर डिस्टेंस पर इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू क्या होगी, वैल्यू पुट करनी है, आंसर निकाल देना है. ये बहुत आसानी से हो जाएगा लेकिन हम आपको इसका डेरिवेशन भी यहाँ पर सिखा देते हैं. इसका डेरिवेशन भी इंपॉर्टेंट है, हालांकि ये पहले आ चुका है, इधर नहीं आया है. फिर भी व्हाट इज इंपॉर्टेंट मैं इसका डेरिवेशन आपको बता देता हूँ, बाकी फॉर्मूला में वैल्यू पुट करनी है वो आपको बुकलेट में भी मिल जाएगा और पीडीएफ में भी सोल्यूशन मिल जाएगा. याद रहे पीडीएफ के सोल्यूशन सारे मैंने अपने हाथ से बनाए हैं सो दैट बच्चों को ये बता सके कि आप बोर्ड एग्जाम में जब एग्जाम में लिखेंगे आंसर्स लिखेंगे तो कैसे आंसर्स लिखेंगे. तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. आप आंसर मालूम है आपको, आपने लिख लिया, उसके बावजूद भी जो मैंने अपने आंसर सोल्यूशन लिखा है उसको जरूर देखें कि आपको कैसे बोर्ड एग्जाम में लिखना है. इंपॉर्टेंट स्टेप्स कौन से हैं? इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू द इनफाइनाइटली लॉन्ग लाइन एलिमेंट, इसको लाइन एलिमेंट बोलते हैं, चार्ज इसके ऊपर प्लस क्यू करके ऐसे चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड लाइक दिस. इससे स्मॉल आर डिस्टेंस पर हमको फाइंड आउट करना है यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है. इस इलेक्ट्रिक फील्ड को निकालने के लिए हम गॉसियन सरफेस लेंगे और गॉसियन सरफेस का तरीका क्या है कि जिस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालनी हो उस पर से गॉसियन सरफेस पास कराइए. ये उस पर से गॉसियन सरफेस पास हो गई, ये क्लोज्ड गॉसियन सरफेस हो गई. मान लेते हैं इसका लेंथ ऑफ द गॉसियन सरफेस हमने जो लिया है वो स्मॉल एल है एंड द रेडियस ऑफ द गॉसियन सरफेस इज स्मॉल आर. नाउ आफ्टर दिस लैम्डा इसमें चार्ज पर यूनिट लेंथ है, इसको लीनियर चार्ज डेंसिटी बोलते हैं. लैम्डा इज चार्ज पर यूनिट लेंथ.
Q upon L length पर है तो L, और अगर capital L कोई दूसरी length है तो वो length और charge भी दूसरा हो जाएगा. So charge per unit length is lambda. Starting with closed integral of vector E dot vector dA is equal to Q enclosed upon epsilon not. ये हमारा Gauss theorem का expression है. इलेक्ट्रिक फील्ड लिखते हैं. देखिए इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर अगर आप देखेंगे दैट इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी डायरेक्टेड अलोंग दिस डायरेक्शन. ये डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड है इस इनफाइनाइटली लॉन्ग चार्ज वायर की वजह से. इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन कैसे निकालते हैं मैंने फर्स्ट वीडियो में डिस्कस कर दिया था. पॉइंट चार्ज पॉजिटिव चार्ज रखकर देखिए वो जिधर फोर्स एक्सपीरियंस करेगा वही डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड है. इट विल एक्सपीरियंस फोर्स रेडियली आउटवर्ड फ्रॉम द और परपेंडिकुलरली आउटवर्ड फ्रॉम द चार्ज लीनियर चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन. एरिया अगर छोटा सा देखें तो ये छोटा सा एरिया वेक्टर है तो एरिया वेक्टर विल आल्सो बी डायरेक्टेड अलोंग दिस डायरेक्शन. सो थीटा विल बी इक्वल टू 0. मुझे बार-बार एक्सप्लेन नहीं करना चाहिए क्योंकि एक बार हम आपको बता चुके हैं कि थीटा ऑलमोस्ट सभी जगह पर 0 आएगा एक्सेप्ट कुछ क्वेश्चंस में 90 डिग्री 180 भी आएगा. यहां पर वही आ रहा है. देखिए E इंटीग्रल dA एनक्लोज्ड चार्ज कितना है. अगर आपने L लेंथ का ये सिलेंडर कंसीडर किया है गॉसियन सिलेंडर L लेंथ का गॉसियन सिलेंडर कंसीडर किया है तो आप L लेंथ के अंदर कितना चार्ज है. देखिए इस लाइन पे चार्ज ये बाहर भी चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड हो सकता है अंदर तो चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है लेकिन सिर्फ इतना चार्ज हमारे मतलब का है. इतने चार्ज की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड हम यहां पर निकाल रहे हैं फ्लक्स निकाल रहे हैं बेसिकली. इलेक्ट्रिक फील्ड तो पूरे चार्ज की वजह से ही आएगा प्लस हम इतने चार्ज की वजह से निकाले. सो ये एनक्लोज्ड चार्ज हमको चाहिए. एनक्लोज्ड चार्ज क्या होगा. चार्ज पर यूनिट लेंथ होता है Q upon L. तो Q की वैल्यू क्या होगी लैम्डा मल्टीप्लाइड बाय L. तो चार्ज एनक्लोज्ड इज लैम्डा मल्टीप्लाइड बाय L एंड डिवाइडेड बाय एप्सिलॉन नॉट. क्लास 10th की मेंसुरेशन देखिए फिर से यूज हो रही है यहां पर. ये जो आपका गॉसियन सरफेस है इस गॉसियन सरफेस का ये सिलिंड्रिकल सरफेस है इसका एरिया सरफेस एरिया क्या होगा. तो सरफेस एरिया देखिए बेस का दैट इज सर्कमफेरेंस 2 पाई आर मल्टीप्लाइड बाय हाइट दैट इज एल. 2 पाई आर मल्टीप्लाइड बाय एल सो दैट विल बी 2 पाई आर एल इज द सरफेस एरिया ऑफ द सिलेंडर. कम सरफेस का एरिया है इज इक्वल टू लैम्डा मल्टीप्लाइड बाय एल होल अपॉन एप्सिलॉन नॉट. कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि सर ये क्लोज्ड सरफेस है तो भैया ऊपर वाला एरिया आप छोड़ देंगे क्या पाई आर स्क्वायर. नीचे वाला एरिया आप छोड़ देंगे क्या पाई आर स्क्वायर. नहीं छोड़ेंगे. यहां पर आप देखिए यहां पर एरिया वेक्टर नीचे की तरफ होगा परपेंडिकुलर आउटसाइड होता है एरिया वेक्टर का डायरेक्शन. यहां पर एरिया वेक्टर ऊपर की तरफ होगा ये भी परपेंडिकुलर आउटसाइड होता है एरिया वेक्टर का डायरेक्शन. सो एरिया वेक्टर परपेंडिकुलर अप परपेंडिकुलर डाउन. लेकिन इलेक्ट्रिक फील्ड किधर की तरफ है. इलेक्ट्रिक फील्ड ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में. तो देखो एरिया वेक्टर और इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर के बीच में एंगल कितना बन रहा है यहां पर 90 डिग्री. और cos 90 अगर हम लेंगे यहां पर तो वो फ्लक्स 0 आएगा E into dA into cos theta. cos 90 की वैल्यू 0 आएगी इसलिए इस वाले जो सरफेस है इससे फ्लक्स को कंसीडर नहीं करना. इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू फाइनली आंसर आ गया दैट इज E इज इक्वल टू लैम्डा अपॉन 2 पाई एप्सिलॉन नॉट स्मॉल r. यहां पर आप देखिए लैम्डा यानी कि चार्ज पर यूनिट लेंथ की वैल्यू दी हुई है दैट इज 3.6 into 10 to the power 3 वोल्ट पर मीटर. चार्ज लैम्डा चार्ज डेंसिटी लीनियर चार्ज डेंसिटी इट इज इट शुड नॉट बी वोल्ट पर मीटर इट शुड बी कूलम पर मीटर. सो लैम्डा की वैल्यू यहां पर दी हुई है और सॉरी इसमें लैम्डा की वैल्यू नहीं इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट अ पॉइंट इलेक्ट्रिक फील्ड दिया हुआ है. इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू दैट इज 3.6 into 10 to the power 3 और चार्ज दैट इज 0.5 डिस्टेंस 0.5 मीटर दिया हुआ है. और जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे देन यू विल गेट द वैल्यू ऑफ लैम्डा. यहां पर लैम्डा की वैल्यू कैलकुलेट होकर आएगी दैट इज 10 टू द पावर -7 कूलम पर मीटर. क्या दिया हुआ है इलेक्ट्रिक फील्ड दिया हुआ है और दूसरा क्या दिया हुआ है दैट इज स्मॉल r डिस्टेंस दी हुई है 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू 9 into 10 टू द पावर 9 होती है. वैल्यू यूज करेंगे और उसके बाद में आंसर निकाल देंगे. This is all in this video. Question number 12 तक मैंने discuss कर दिया है. मतलब आप ये समझिए कि यहाँ पर Gauss theorem तक finish हो चुका है. Long questions Gauss theorem तक हो चुके. अगले video में हम next discuss करेंगे तो वो potential होगा, वो capacitance होगा. इस तरीके से one by one हम questions discuss करते जाएंगे. Remember जो long questions होंगे उसमें थोड़ा time ज़्यादा लगेगा.
शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन मैंने डेलिबरेटली पहले डिस्कस करने का सोचा, क्यों? क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन से आपका ग्राउंड बढ़िया प्रिपेयर हो जाएगा, फिर शॉर्ट क्वेश्चंस में उन्हीं लॉन्ग क्वेश्चन से जानकारी उठा उठाकर शॉर्ट क्वेश्चन के आंसर देने। शॉर्ट क्वेश्चन बहुत जल्दी हो जाएंगे। टोटल 77 क्वेश्चन का सेट है, उसमें आप देखोगे कि इसके बाहर बोर्ड एग्जाम में कुछ भी नहीं आएगा। 95% अबव जो पेपर होगा वो डायरेक्ट क्वेश्चंस होंगे अलोंग विद द न्यूमेरिकल वैल्यू, एंड 5% इसी को इंप्रोवाइज करके या सब कुछ इनडायरेक्ट क्वेश्चन होंगे, सब कुछ यहीं पर डिस्कस होगा। एक चीज और मैं आपसे कहना चाह रहा था, कुछ लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि सर मैंने पूरा पढ़ा हुआ है और मुझे ये सारी चीजें जो आप बता रहे हैं वो आता है। कॉन्फिडेंस इज गुड बट ओवर कॉन्फिडेंस इज बैड। एक बहुत ही अच्छी नाइस सेइंग, बहुत अच्छी कहावत है, द मोर यू नो हाउ लिटिल यू नो। आप किसी चीज के बारे में जितना ज्यादा जानेंगे आपको पता चलेगा कि आप कितना कम जानते थे। जब आप ये इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का पूरा सेशन अटेंड कर लेंगे, आंसर्स लिख लेंगे, हमारे पीडीएफ को पूरा फॉलो कर लेंगे, उसके बाद आप मुझे बताइएगा कि सर मुझे पूरा आता था। एक बात और याद रखिएगा, 100 में 90 नंबर लाना बड़ा आसान है, लेकिन 100 में 90 के बाद में 92 लाना थोड़ा मुश्किल होगा, 95 लाना और मुश्किल होगा, 100 आउट ऑफ 100 लाना। जितना ज्यादा आप परफेक्शन के नजदीक पहुंचते जाएंगे आपकी डिफिकल्टी लेवल बढ़ता जाएगा। इसलिए आपको अगर 100% मार्क्स गेन करने हैं तो पहले मैं स्क्रैच से स्टार्ट कर रहा हूं टू द टॉप, मैंने बिल्कुल जीरो से स्टार्ट किया है, क्वेश्चंस यही प्रैक्टिस करने हैं। जैसे भी आप इसको प्रैक्टिस करिए, उसके बाद बार बार रिवाइज करिए, लिख लिख कर देखिए, इसीलिए वीडियो में देखना है और कॉपी में लिखना है, ये सबसे बड़ा मूल मंत्र है सक्सेस का। आप हमारे पूरे वीडियो सीरीज फॉलो करिए। आई विल चैलेंज, मेरा चैलेंज है आपके लिए कि आपके नंबर 100 में 100 लाने का पूरा मटेरियल यहां पर है, एंड यू विल फाइंड द पेपर इज वेरी इजी। एक बात और, 3 घंटे का आईएसी का पेपर होता है, आप देखिएगा इस 3 घंटे के पेपर को अगर आपको ये ना लगे कि आपने 2 घंटे 30 मिनट में पूरा पेपर सॉल्व कर लिया, तो आप मुझे फिर से मैसेज करके बताइएगा कि सर आपने जो बोला था, नॉट एट ऑल, यू विल बी फीलिंग कॉन्फिडेंट। सो दिस वीडियो इज एंडिंग हियर, नेक्स्ट वी विल स्टार्ट विद पोटेंशियल, क्वेश्चंस ऑफ पोटेंशियल, सिर्फ क्वेश्चन के फॉर्म में ही डिस्कस करेंगे सब कुछ। थैंक यू।